वो समझ रहे हैं कि इधर उधर जा रहे हैं, आज दुकान नहीं जा रहे हैं, दिखाएंगे तो कम से कम काम कर रहे हैं। हाँ, तो शाम को खाना नहीं मिलेगा। इधर इधर भी दिखाता हूँ, रोज नहीं दिखाएंगे। और डायरेक्ट इधर भी लो, जल्दी है ना। हाँ सब आ गई।